साथियों, मेरी छोटी बहन घर आकर पापा से जिद करने लगती है कि मुझे भी तितली वाली कुर्सी दिलाओ। पड़ोसन ने अपनी बेटी को तितली वाली कुर्सी दिलाई है और वह मुझे चिढ़ा रही है कि तुमने कभी ऐसी कुर्सी देखी भी है क्या। यह सुनकर पापा बहुत गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं कि वो हमें भिखारी समझती है। क्या हम भी ऐसी कुर्सी बनाकर दिखाएंगे कि उसकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। मैंने कभी अपने पापा को इतने गुस्से में नहीं देखा और पापा कुर्सी बनाने में लग जाते हैं। बहुत मेहनत के बाद कुर्सी बने ही वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले आज देखते हैं कौन जीतेगा। जो हिंदू होगा वो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हिंदू लिखेगा, और जो मुस्लिम होगा वो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में मुस्लिम लिखेगा। पापा ने ऐसी कुर्सी बना दी कि पड़ोसन की आंखें फटी फटी रह गईं।